हेलो फ्रेंड, आज मेरे पास एक फ़ोन आया वीवो का v17 प्रो। तो इसमें प्रॉब्लम था, डीसी रीडिंग में लगाने के बाद डीसी रीडिंग था 220 में होल्ड। इसका मतलब सीपीयू या एमएमसी का कोई प्रॉब्लम है। तो मैंने क्या किया, इसको यूएमटी से ईडल करके मैंने इसका रीड इन्फो भी देख लिया। तो उसके बाद इसका सीपीयू का स्टेटस, यूएफएस का जो स्टेटस था वो पूरा सही था। इसी का कारण मैंने इसका सीपीयू उठाने के बाद सिर्फ सीपीयू को रिवॉल्व किया, और रिवॉल्व करने का जो प्रोसेस है मैंने वीडियो में दिखाया। ठीक है फ्रेंड, उसके बाद मेरा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया।